हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की जो स्टार्टिंग है वो आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ। तो आज की जो रेसिपी है वो आज मेरे पापा बनाने वाले हैं, जो कि एक अच्छी सी और एक इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है जिसका नाम है खटमीठी, जो कि एक कच्चे आम से बनता है। तो मैं आपको उसकी रेसिपी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती जाऊँगी उसके अंदर कौन से इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर ऐड करते हैं। सो बिना वक्त वेस्ट किए हम स्टार्ट कर देते हैं। सो देखते रहिए। तो इधर देखा जा रहा है आपको, मेरे पापा इसको अच्छे से कच्चे आम को अच्छे से छील रहे हैं, इसका छिलका निकाल रहे हैं। केरी को हमें इस तरह से कट कर देना है, इसके अच्छे स्लाइस अच्छे से कट कर देना है। क्योंकि केरी थोड़ा हार्ड होता है कटिंग करने में, तो इसलिए इसको अच्छे से कढ़ाई के अंदर हम फर्स्ट तेल डालेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए अभी हो रहा है तेल अच्छे से गर्म। तो जब तेल अच्छे से, तो उसके बाद हम केरी को इस तेल में अच्छे से डाल देंगे। और इसको अच्छे से इसको हिला देंगे। इसको अच्छे से हमें तेल में फ्राई करना है अच्छे से। वरियाली को कूटने का है, इसको पाउडर बना के, ठीक है। देखिए चला इसको तेल को अच्छे से केरी को अच्छे से फ्राई कर देना है। फिर उसके बाद हमें प्लेट में केरी को अच्छे से निकाल देना है। देखिए किस तरह से इसको निकाला जा रहा है। इसका रंग भी चेंज हो गया है।
तेल थोड़ा कम पड़ गया था, इसलिए थोड़ा और तेल डाल देना। उसके तो हम इसमें डालेंगे वरियाली। इसका छोक हम वरियाली से लगाएंगे। इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स क्या होता है कि वरियाली इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स है इस कैरी के रेसिपी में, खटमिठी में। इधर सूखे मिर्चे को अच्छे से कट कर लेंगे। इसमें मेरे पापा ने सिर्फ 3 ही सूखे मिर्ची को कट किया है, एक और एक्स्ट्रा ले लिया उन्होंने। तो बस इसके अंदर डाल देंगे, तेल के अंदर सूखा मिर्चा। वाटर, बस इसको अच्छे से हम डाल देंगे सूखे मिर्चे को तेल में। उसके बाद हम वाटर ऐड करेंगे धीमे आंच करके, और इस ढक्कन की उड़े ना मुँह पे, इसलिए बस देखिए किस तरह से डाला जा रहा है पानी। बस उसके बाद हम उसके अंदर वाटर ऐड कर देंगे। और ये जैगेरी गुड़ जो कि हम इसके अंदर ऐड कर देंगे, गुड़। और इसको अच्छी तरह से पकाना है। इसकी हमें चाशनी अच्छे से बनाना है हमें। और ये जो वरियाली का जो पाउडर है हम इसको बाद में डालेंगे। बस इसको धीमे आंच पे हमको गुड़ को पकाना है अच्छे से। चाशनी हमें अच्छे से इसको बनाना है। ये देखो हमारा कैरी कर रहा, ऐसा लग रहा है कि पका हुआ कैरी है। इस तरह से ये बन रहा है खटमिठी। तो इस आई होप आप लोगों को अच्छा भी लगता होगा देखने में। देखिए इसके अंदर उबाल आ रहा है। इसको अच्छे से हमें हिलाएंगे। अभी भी गुड़ है, अभी तक इसको पीला नहीं है। गुड़ को अच्छे से हमें पिघाल देना है, इसके अंदर मेल्ट कर देना है अच्छे से। देखिए अभी भी है इसका, तो अच्छे से मिला देना है अच्छे से इसको। इसकी जो स्मेल है, इसको बहुत अच्छी स्मेल आ रही है इसकी। वरियाली है और इसके अंदर सूखा मिर्ची है, तो स्मेल तो बहुत ही अच्छी आ रही है। और ऊपर से गुड़ है। देखिए अभी भी इसको पकाते रहना है हमें। इसको अभी 10 से 15 मिनट 10 मिनट इसको अच्छे से उबाल करना है हमें, उबाल देना है इसको अच्छे से। देखिए इसके आ रहे हैं। फिर उसके बाद हमें ऐड कर देना है वरियाली का पाउडर। अच्छे से हमें ऐड कर देना है वरियाली। इसके अंदर मेन इम्पॉर्टेंट थिंग्स है, मेन इंग्रेडिएंट्स है इसके अंदर। बस इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। हमारा जो गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है अच्छे से, देख लीजिए।
अच्छे से इसको हिलाते रहना है। और अच्छे से इसको पकाते रहना है। देखिए इसका धीरे धीरे इसका जो थिकनेस है वो आ रहा है। अभी इसको उबालते ही रहना है चाशनी को। धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज हो गया है, ब्राउन कलर का दिख रहा है आपको। बेसिकली ब्राउन गुड़ होता है उससे भी बनता है, ये वाइट गुड़ से बना हुआ है, वो भी उसका भी टेक्सचर अच्छा ही लगता है, ये भी इसका टेक्सचर अच्छा ही लगता है। स्टार्ट। बस उसके बाद हम इसको ऐड कर देना है आम को, अच्छे से इस चाशनी में हमें ऐड कर देना है। देखिए अच्छे से इसको हिला देना है, मिक्स कर देना है अच्छे से, और इसको बिना ढके अच्छे से इसको धीमे आंच में पकाते रहना है जब तक इसकी चाशनी मीन्स गाढ़ी ना हो जाए, तब तक इसको पकाते रहना है। और ये जो उसका जो चाशनी है उस कैरी के अंदर मिल्क मिक्स ना हो जाए। इसको हमें 10 से 15 मिनट तक इसको पकाते रहना है, इसकी उबाल जब तक आती है। बिना ढके ही बनाना है इसे, ढक कर नहीं बनाना है इसे। देखिए लग रहा है ना एकदम। दिखने में तो माशाल्लाह बहुत ही लाजवाब लग रहा है ये। देखिए तो हमारा ये खटमीठी बनकर रेडी है और इसको सर्व किया है हमने। तो देखिए कैसा लग रहा है ये खटमीठी। इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हो और इसको आप रोटी के साथ भी खा सकते हो, किसी के साथ भी ले सकते हो। देखिए ये एकदम बहुत ही मस्त बना है ये। इसी को हम बोलते हैं खटमीठी। आपको मेरे पापा का रेसिपी अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिएगा कि कैसा लगा ये रेसिपी आप लोगों को, और आप भी ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा। और हाँ, मेन थिंग्स ये है कि बेल आइकन दबाना क्लिक करना मत भूलिएगा, क्योंकि जो मेरे लेटेस्ट अपडेट जो है वो आप तक पहले पहुँचे, ताकि आप मेरे वीडियो को अच्छे से एंजॉयमेंट करें। तो ये थी हमारी खटमीठी, जो कि एक कच्चे आम से बनती है। वैसे कच्चे आम की तो बहुत से रेसिपी बनती है, तो आज हमने सिर्फ आपको ये खटमीठी बताया है आपको। तो आपको अगर पसंद आया है तो ठीक है,
सो अभी के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स एंड सी यू एंड टेक केयर ऑल्सो।